I'm a mother, teacher, guide and a friend, and these are my life lessons. I'm Dr. Neeti Kaushik and welcome to my channel, Nitty Gritty with Dr. Neeti Kaushik. Namaskar, welcome to Nitty Gritty with Dr. Neeti Kaushik, and thank you so very much for being a part and parcel of this beautiful journey of Nitty Gritty with Dr. Neeti Kaushik. So today, in continuation with the series of money that I said, we're going to be talking in five different ways through which we understand where is it that we are going wrong in terms of money manifestation or in terms of becoming a money magnet. So the first part, that was, are you a money magnet? That was a small little quiz. Aapne agar pehla part nahi dekha hai, to I will recommend you to please watch it. That was all about understanding. Ek quiz thi, 10 questions ki to understand. Aap ek money magnet hai ya aapka thought process hi bilkul alag hai. Usi quiz se madde nazar rakhte hue, ye second part, अब उसकी अंडरस्टैंडिंग के ऊपर है. वो अंडरस्टैंडिंग दैट हम आज क्या बात करने वाले हैं, आज हम पांच ऐसी चीज़ों की बात करने वाले हैं जिनकी वजह से हम मनी मैग्नेट बन सकते हैं. यानी कौन सी ऐसी चीज़ें हैं जो हमें वो जाले जिंदगी के, या वो हमारे थॉट्स के वो जाले जिनको हमें क्लीन करना है. दोज कॉबवेब्स दैट वी हैव टू क्लीन सो एज टू देन वी कैन स्टार्ट वर्किंग ऑन आर मनी मैनिफेस्टेशंस और एफर्मेशंस प्रॉपरली वेल. Okay, so the first and the foremost thing in which we are going to be understanding is that identify your money blocks. Now, what are those money blocks? Now, money blocks are all those which have been imbibed in your head since the childhood. So, what are those? It could be small little statements as paisa hi paise ko khinchta hai, jiske paas paisa hoga usi ke paas aur paisa aayega. Okay. Second important thing, money block could be ki money is the evil of all the problems. So, agar jab paisa aane lagta hai, to problems badhne lag jati hain, right? Then third could be anything related to money which we say ki, oh, earning money is a very difficult one. Or simple statement which we have been hearing from most of the parents that jab khud kamane lagoge, tab samajh mein aayega. That means when you will be starting earning to money, only then you will realize the importance of money. So all these small little statements which we continuously hear from the childhood till we become adults are the ones which are money blockages, which consistent, continuously are there deep within us in our subconscious mind ki agar paisa matlab sari burai, paisa matlab har barbadi, paisa matlab कोई भी सही ढंग से पैसा नहीं कमा सकता, कोई भी अच्छे तरीके से पैसा कमाने के चांसेस नहीं है. सो ऑल दीज थिंग्स विच वी हैव बीन हियरिंग बचपन से लेके आज तक, जितनी भी हमने ये बातें सुनी और उनको सुनते रहे सुनते रहे सुनते रहे. जैसे कि अभी मुझे एक हंसी भी आ रही है, एग्जाम्पल याद आ रहा है जो अक्सर हमने सुना था, हम बच्चे थे हमने भी तब भी सुना था कि माँ बाप कहा करते थे कि पढ़ोगे लिखो नहीं तो आलू प्याज की रेडी लगानी पड़ेगी, राइट? सो पढ़ाई को आलू प्याज की रेडी के साथ, दैट मींस आलू प्याज की रेडी लगाने वाला भी अगर इंसान होगा तो वो बिना पढ़ा लिखा होगा. सो दैट वाज द कनेक्शन, राइट? सो इसी तरह से मनी को लेके जहाँ जहाँ पे हमारी क्वेश्चंस हुए हैं, जहाँ जहाँ पे हमें स्टेटमेंट्स दी गई हैं आस पास से, अड़ोस पड़ोस से, माँ बाप से, रिश्तेदारों से, ऑल दैट कम्स एंड दे बिकम द मनी ब्लॉक. तो सबसे पहले जो आपको आइडेंटिफाई करना है वो मनी ब्लॉक्स क्या हैं, उनको समझ के ये देखना है कि वो मनी ब्लॉक्स को बाहर निकालना है. यू हैव टू क्लीन दैट कॉबवेब from there. Second important thing that you need to do is you need to visualize your wealth as if you already have achieved it, right? जैसे कि अगर आप ये कहो अरे नहीं बूंद बूंद से घड़ा भरता है, डेफिनेटली भरता है, लेकिन miracles and magics भी तो होते हैं. अगर आपको मैं ये बोलूँ कि आपको बोलो कि नहीं मैंने विजुलाइज़ तो बहुत किया, मैंने एक एफर्मेशंस भी लिखी, मानी एफर्मेशंस को बोला भी मैंने, सोने से पहले वो सब एफर्मेशंस पढ़ी भी और मैंने एनविजन भी किया, लेकिन आज मैंने कुछ किया और मैं कल से ही देखने लग जाऊं कि अच्छा आज मैंने ये पर्टिकुलर वीडियो डाला है, मेरे फॉलोअर्स कितने हैं, कितने लोगों ने व्यू किया, कितने लोगों ने जज किया, दिस इज़ वन एग्जांपल. सिमिलरली अगर हम मनी से भी रिलेटेड इसी तरह से क्वेश्चंस करने लगे, अपने आप से पूछने लगे अच्छा अभी तो ये था, फिर दोबारा से चेक करें कितना हो गया, फिर कितना हो गया, तो वो हमारी विजुअलाइजेशन प्रॉपरली नहीं होगी ना. जैसे अगर एक ज़ख्म होता है कहीं पे भी और हम बार बार उसकी पपड़ी उतार के देखते हैं कि वो सूख गया कि नहीं सूख गया, तो वो रिश्ता रहेगा ना, खून तो आता रहेगा, दैट मीन्स हमारी विजुअलाइजेशन प्रॉपरली नहीं हो रही है. सो इट्स वेरी वेरी इंपॉर्टेंट दैट यू हैव योर विजुअलाइजेशन इन केस यू एज इफ यू हैव अचीव्ड इट,
एज इफ इट इज ऑलरेडी देयर. द विजुअलाइजेशन शुड बी सच कि अच्छा मेरे पास है और मैं उसके लिए उस पर्टिकुलर अमाउंट के लिए दिस इज द काइंड ऑफ हैप्पीनेस आई हैव. सो दैट फीलिंग शुड कम इन टू योर सेल्फ. ओके, थर्ड इम्पॉर्टेंट थिंग इज ग्रेटफुल. बी ग्रेटफुल टू द यूनिवर्स. हर एक छोटी से बड़ी चीज़ के लिए. ज़रूरी नहीं है कि हम बहुत बड़ी बात के लिए ग्रेटफुल रहे. हम छोटी छोटी चीज़ों के लिए ग्रेटफुल होने लगेंगे तो यूनिवर्स को क्या समझने आने लगता है लैंग्वेज में कि इस इंसान को ये सारी चीज़ें अच्छी लग रही हैं. द पर्सन इज़ वेरी वेरी ग्रेटफुल टू वॉट एवर द पर्सन इज़ गेटिंग, राइट? सो यूनिवर्स विल प्रोवाइड यू वॉट यू आर ग्रेटफुल. So be grateful to all those things which you have. Every small little opportunity which is giving you any money, even if it is 10 rupees or 100 rupees or 10,000 rupees, you must pay your gratitude to universe. You must pay your gratitude to Almighty, to God. Ki thank you so much for blessing me with this beautiful abundance. Thank you so much. ये सब मेरी life में आने के लिए. जो भी हम receive करते हैं, चाहे कितना ही छोटा amount हो, चाहे कितनी ही छोटी चीज़ क्यों नहीं हो, अगर हम उसके लिए gratitude feel करेंगे, believe you me, वो abundance में convert होना शुरू हो जाएगा. और ये magic है, और ये experienced magic है, और ये कितने लोगों ने अपने जहन में उतारा हुआ है. आप देखोगे जितना बड़ा सा बड़ा इंसान होगा, उसकी life को भी आप study करोगे, they'll be the most humblest of all. सबसे ज़्यादा वो हम्बल होंगे, उनमें ईगोज़ नहीं होती हैं, वो उतने ही झुके रहते हैं, वो उतना ही शुक्राना करते हैं. बड़े से बड़े इंसान की आप लाइफ में देखो, उनको यू नो जस्ट सी द वे दे लिव देयर लाइफ, दे आर द मोस्ट ग्रेटफुल पीपल एवर ऑन द अर्थ. सो नाउ आई मूव टू द फोर्थ पॉइंट. नाउ फोर्थ पॉइंट इज ऑल अबाउट अलाइनमेंट. व्हाट डू यू अंडरस्टैंड बाय अलाइनमेंट? गाड़ी का अलाइनमेंट अगर नहीं हो तो गाड़ी ठीक से नहीं चलेगी ना. किसी भी चीज़ का अगर अलाइनमेंट नहीं हो तो वो अलाइनमेंट में काम नहीं होगा ना. आपने अगर चश्मा बनाया है नज़र का और वो प्रॉपरली अलाइंड नहीं है, आपकी नज़र जितने पावर की कमज़ोर है और वो चश्मा अलाइंड नहीं है, तो क्या आपको क्लियर दिखाई देगा? नहीं देगा ना. तो ऐसे ही हर चीज़ के लिए लाइफ में कुछ भी मैनिफेस्ट करना है तो उसके लिए अलाइनमेंट होनी चाहिए. अब आप बोलोगे किस चीज़ की अलाइनमेंट मैम? तो इसमें हमें चार चीज़ों की अलाइनमेंट चाहिए. वो चार चीज़ें कौन सी हैं? सबसे पहली चीज़ आपके थाट्स. आपके थॉट्स क्लियर होने चाहिए. आपको चाहिए क्या, राइट? मैंने एक बहुत पहले एक एग्जांपल दिया था मैनिफेस्टेशन का, जिसमें मैंने एक पर्टिकुलरली वीडियो में कि मैनिफेस्ट 100% करने के लिए अगर आपको पता ही नहीं कि आपको चाहिए क्या, राइट? तो कहीं का मैंने वो एग्जांपल ये दिया था कि आप बोलो भगवान से कि मुझे घूमने जाना है. भगवान कहेंगे अच्छा घूमने जाना है. जब तक आप क्लैरिटी से नहीं बोलोगे मुझे कहाँ जाना है घूमने, मुझे शिमला जाना है घूमने, या मुझे बाय रोड जाना है, मुझे मेरी फ्रेंड्स के साथ जाना है, तो आपकी क्लैरिटी होनी चाहिए ना. सिमिलरली आपकी मनी मैनिफेस्टेशन में भी थॉट्स में तो क्लैरिटी होनी चाहिए ना. मुझे 500,000 मैनिफेस्ट करने हैं और मुझे ये चीज़ चाहिए, इस चीज़ के लिए मैं मैनिफेस्ट कर रही हूँ. सेकेंड इम्पॉर्टेंट इज़ फीलिंग्स. आपकी फीलिंग पॉजिटिव है कि नहीं? आपने थॉट्स तो क्लियर कर दिए कि मेरे को ये मैनिफेस्ट करना है, फीलिंग्स आपकी हे वायर जा रही हैं. आप कभी सोचते हो कि अच्छा ऐसा होगा? नहीं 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 नहीं, हो ही नहीं सकता यार, ये तो सिर्फ कहने की बातें हैं. ये विजन बोर्ड हो, ये लिखना हो, ये मैनिफेस्ट करना हो, अफर्म करना हो, हमें विजुलाइज करना हो, ये सब कहने की बातें हैं. जब आपके अंदर से ही आप उसकी हामी नहीं भर रहे हो तो फिर आपकी फीलिंग्स कैसे साथ काम देंगी, राइट? अगर आपके सामने खाने की प्लेट आ रही है और आपके मन में शुरू से ये है कि आज तो खाना बेसवाद है, तो वो खाना आप चाहे कितना ही अच्छा होगा आपको अच्छा नहीं लगेगा, क्योंकि दैट फीलिंग इट्सेल्फ इज़ नॉट देयर फ्रॉम इनसाइड यू, राइट? थर्ड इंपॉर्टेंट थिंग, वर्ड्स. आप एग्जैक्ट वर्ड्स बोलो जो आपको चाहिए. घुमाओ फिराओ नहीं. जैसे शिमला जाने की जगह मुझे कहीं जाना है, कहीं जाना है तो पटपटगंज चले जाओगे, कहीं जाना है तो लाजपत नगर पहुंच जाओगे, कहीं जाना है तो दिल्ली हाट पहुंच जाओगे, कहीं जाना है तो गुड़गांव की किसी मार्केट में पहुंच जाओगे, कहीं नहीं. व्हाट एग्जैक्टली? सो दैट्स द थर्ड वन. योर वर्ड्स शुड बी वेरी एग्जैक्ट. फोर्थ इज योर एक्शंस. एज आई सेड वेरी क्लियरली, मूविंग टूवर्ड्स व्हाट यू वॉन्ट, दैट एक्शन शुड बी देयर. गाड़ी में बैठ के शिमला की तरफ जाओगे तभी तो एक्शन होगा ना. बिना उसके सोचे समझे गाड़ी में बैठ के आप हिसार की तरफ घुमा दोगे तो फिर वो एक्शन तो गड़बड़ा गया ना सारा. सो सिमिलरली वेरी इंपॉर्टेंट, योर अलाइनमेंट इज मस्ट. सो अलाइनमेंट ऑफ योर थॉट्स, फीलिंग, वर्ड्स एंड एक्शंस इज वेरी वेरी इंपॉर्टेंट. अलाइनमेंट में जहाँ भी रेजिस्टेंस आएगा, अगर आपके थॉट में रेजिस्टेंस आया, अगर आपकी फीलिंग में रेजिस्टेंस आया, अगर आपके वर्ड्स में रेजिस्टेंस आया, या आपके एक्शन में रेजिस्टेंस आएगा, तो वो अलाइनमेंट को स्पॉइल कर देगा. दैट मीन्स देन योर एंटायर जर्नी विल गो फॉर अ टॉस. इसलिए बहुत बार मैं बार बार कहती हूँ कि क्वेश्चन मार्क्स मत लगाया करो.
कैसे होगा यूनिवर्स पे छोड़ दो, होगा ये अपने आप के ऊपर यकीन रखो, पूरी तरह से मेहनत करो, यकीन रखो ज़रूर होगा, 200% होगा आई विल से, बट यकीन, इत्मीनान से यकीन रखो, हैव फेथ इन यू, हैव फेथ इन योर कन्विक्शंस, हैव फेथ इन द यूनिवर्स. फिफ्थ पॉइंट विच इज़ मोस्ट इम्पॉर्टेंट इज़ जेलसी. यू हैव टू पर्ज जेलसी. जहाँ पे भी हमारी नेगेटिव थॉट आने लगती हैं फॉर जेलसी फॉर अनदर पर्सन, वो मुझसे अच्छा कमा रहा है, वो मुझसे अच्छी पोजीशन पे है, वो मुझसे अच्छे तरह से ज़्यादा खूबसूरत है, फेमस है, वॉट एवर, जहाँ आपके मन में जेलसी आ गई, वहीं आप समझ लेना कि एक मिठाई शहद से भरी एक कटोरी के अंदर आपने नीम की कुछ कतरने उस बूंदे डाल दी, तो जब वो डाल दी तो वो क्या मीठा रह जाएगा, क्या वो उसका स्वाद वैसा रहेगा? नहीं ना, इट बिकम्स बिटर, राइट. सिमिलरली जेलसी, द मोमेंट इट इज़, इट विल इमीडिएटली एनहेंस योर नेगेटिव थाट्स एंड इट विल नॉट लेट योर पॉजिटिव एनर्जी स्टे द वे इट शुड बी. वैसे तो मैंने 5 पॉइंट्स बोले थे, पर मुझे एक पॉइंट बहुत इंपॉर्टेंटली अभी ध्यान में आ रहा है, एंड दैट 6 पॉइंट इज मोस्ट इम्पॉर्टेंट. एज आई टोल्ड यू, गिव मनी टू गेट मनी, इट्स अ साइकिल. नॉट आई डोंट मीन टू से कि हमें 1 लाख चाहिए तो हमें 1 लाख देना है, नो. थोड़ा सा, जितना भी, इवन इफ यू डोनेट अ लिटल, आई एम सेइंग थोड़ा सा भी अपने में से देते हैं. आपको मैं इसका एक एग्जांपल दूंगी. जब हम खाना खाने बैठते हैं तो हमारे बुज़ुर्ग, आपने देखा होगा, एक निवाला गाओ ग्रास का, एक भगवान जी का, एक चींटियों का, मतलब वो एक पहले तो रोटी निकाला करते थे और या उसमें से निवाला निकालते थे. व्हाट वाज दैट? दैट वाज अ वे ऑफ गिविंग बैक टू ऑल दोज हु प्रोबेबली नीड समबडी और द अदर टू हेल्प देम, राइट. सेम वे आई विल ऑलवेज से द पावर ऑफ स्पिरिटेड एंड कार्मिक पावर ऑफ मनी, दे बोथ गेट एनहैंस्ड व्हेन वी स्टार्ट गिविंग. तो आप चाहे, आपको सैलरी मिलती है, मैंने आज भी, मुझे याद है जब मेरी डैडी, अब तो खैर अकाउंट्स में चली जाती है सैलरी, डैडी सैलरी लाया करते थे तो मम्मा सबसे पहले वो सारा अमाउंट भगवान जी के सामने मंदिर में रखती थी, एंड शी यूज़ टू टेक आउट अ लिटिल फॉर चैरिटी, उसमें से कुछ अमाउंट रख देती थी चैरिटी के लिए. तो वो चीज़ मेरे जहन में आज भी है. क्या हम हर रोज़, आपको मैं इतना ही बोलूँगी, आप क्या हर रोज़ 1 रुपया भी निकाल के चैरिटी के लिए रख सकते हैं? 30 डेज में तो 30 रुपीज़ ही हुए, बट कैन यू ट्राई डूइंग इट? इट्स गोइंग टू हेल्प यू इमेंसली. ट्राई लुकिंग एट दिस साइकिल, इट इज़ साइंटिफिक एंड देर आर रीजंस बिहाइंड इट. सो दिस वॉज पार्ट 2 ऑफ मनी मैनिफेस्टेशन, एंड दिस वॉज पार्ट 2 ऑफ अंडरस्टैंडिंग वेयर वी गो रॉन्ग इन टर्म्स ऑफ मैनिफेस्टिंग मनी और इन टर्म्स ऑफ गेटिंग द काइंड ऑफ रिजल्ट्स एज वी लुक फॉरवर्ड फॉर इन द मनी. So wait for the part 3 where I will be talking about lot of questions and I'll be answering questions related to money that you keep asking me in the chat box or the comment box, and many of you will get lot of answers in relation to that. So thank you so much once again. हाँ, आपने मुझसे, कुछ लोगों ने पूछा था, मैम 2022 की predictions number wise क्या क्या कैसे कैसे रहने वाली हैं. मुझे लगा कि लेट मी वेट टिल दी फैग एंड ऑफ दिस मंथ, एंड मैं फिर एक साथ, जब विंटर वेकेशन आएगी, मैं एक साथ लगातार डाल दूंगी ताकि आपको, आप अपने आप से और अपने चाहने वालों से रिलेट कर पाएँ, एंड आई एम श्योर इट्स गोइंग टू बी हेल्पफुल फॉर यू. थैंक यू सो मच वंस अगेन. गॉड ब्लेस यू. स्टे अबंडेंट, स्टे ब्लेस्ड एंड स्टे हैप्पी एंड स्टे ब्लिसफुल. लव यू ऑल.